अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू आयशा मेडिकल एजुकेशन। आज इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं क्लिनिकल एनाटमी ऑफ द लंग्स। मीन जो हमारे लंग्स हैं उनमें क्या क्या क्लिनिकल प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, उसके अलावा उनकी क्या क्या क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है। सबसे पहले देख लेते हैं, इन्फेक्शन ऑफ द ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट रिमेन्स रिस्ट्रिक्टेड टू इट although tuberculosis and bronchogenic carcinoma may spread from one segment to another। जैसे कि हमें पता है कि जो हमारे लंग्स हैं उसमें सेगमेंट्स होते हैं, ठीक है। जो हमारा लंग्स के सेगमेंट्स हैं, अगर उनमें ट्यूबरक्लोसिस या ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा हो जाए तो उसमें क्या होता है कि एक सेगमेंट से दूसरे सेगमेंट में कार्सिनोमा स्प्रेड होने के चांसेस होते हैं। बट अगर हमारे पास ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट में इन्फेक्शन हो जाए तो उसमें क्या होता है कि वो रिस्ट्रिक्ट रहता है उसी सेगमेंट में, इन्फेक्शन जो है वो स्प्रेड नहीं होता दूसरे सेगमेंट में। अगर तो कार्सिनोमा हो जाए, ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा या ट्यूबरक्लोसिस हो, तो वो स्प्रेड हो सकता है एक सेगमेंट से दूसरे सेगमेंट में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास ब्रोंकोस्कोप। ब्रोंकोस्कोप इज एन इंस्ट्रूमेंट फॉर विजुअलाइजिंग ऑफ द इंटीरियर ऑफ ब्रोंकाई बाय पासिंग इट फ्रॉम माउथ टू ट्रेकिया। इंटीरियर मीन इंटरनल, ठीक है। सो इंटरनल हमने ब्रोंकाई ब्रोंक्यूल्स का इंटरनल देखना है तो उसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट है जिसको कहते हैं ब्रोंकोस्कोप। उसको हम लोग यूज़ करते हैं इंटरनल ऑफ द ब्रोंकाई देखने के लिए, उसको विजुअलाइज करने के लिए। और उसको कहाँ से पास करते हैं? माउथ से पास करते हैं टू द ट्रेकिया, ठीक है। और इस सारे के सारे प्रोसीजर को बोलते हैं ब्रोंकोस्कोपी। और जो इंस्ट्रूमेंट है वो है ब्रोंकोस्कोप और प्रोसीजर क्या है? ब्रोंकोस्कोपी। उसके अलावा हमारे पास आता है पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन। पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन में क्या होता है? ये हमारे पास एक एबनॉर्मल किस्म की जो है वो रेस्पिरेशन है। नॉर्मली अगर हम रेस्पिरेशन में देखें तो उसमें हमारे पास क्या आता है? इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन, ठीक है। इंस्पायरेशन को इनहेलेशन कहते हैं, एक्सपायरेशन को एक्सहेलेशन बोलते हैं। इंस्पायरेशन में क्या होता है? जब हम ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं तो हमारे लंग्स का वॉल्यूम इंक्रीज़ करता है। जब लंग्स का वॉल्यूम इंक्रीज़ करता है इनहेलेशन करने से तो क्या होता है? रिब्स जो है आउटवर्ड और फॉरवर्ड मूव करती हैं, ठीक है। बट जब हम एक्सपायरेशन करते हैं, मीन कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं, तो लंग्स का वॉल्यूम डिक्रीज़ करता है और रिब्स जो है वो डाउनवर्ड और इनवर्ड मूव करती हैं, ठीक है। मीन नीचे को चली जाती हैं रिब्स, लंग्स का वॉल्यूम कम होने की वजह से। बट पैराडॉक्सिकल जो हमारे पास रेस्पिरेशन है उसमें टोटली डिफरेंट हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। इंस्पायरेशन में क्या होगा? रिब्स पुल इनसाइड। क्या है? नॉर्मल में तो हमारे पास क्या होता है? इंस्पायरेशन में लंग्स का वॉल्यूम इंक्रीज करने से रिब्स आउटवर्ड आती है। इसमें क्या होता है? इनसाइड पुलिंग हो जाती है। और एक्सपायरेशन में रिब्स पुश्ड आउटवर्ड, ठीक है। बट अब एक्सपायरेशन में नॉर्मली क्या होता है? रिब्स इनवर्ड चली जाती हैं लंग्स का वॉल्यूम कम होने की वजह से। बट पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन में एक्सपायरेशन में क्या होता है? रिब्स पुश्ड आउटवर्ड। पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन हमारे पास टोटली एबनॉर्मल रेस्पिरेशन होती है, ठीक है। मीन जो इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन का जो नॉर्मली फिनोमिना होता है उसके ऑपोजिट हो जाता है पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन में, ठीक है। उसके बाद आता है हमारे पास कैरिना। ये क्या होता है? ये एक एरिया है वेयर ट्रेकिया डिवाइड्स इनटू टू प्राइमरी ब्रोंकाई एंड राइट ब्रोंकस मेक्स एन एंगल ऑफ 25 डिग्री वाइल लेफ्ट ब्रोंकस मेक एन एंगल ऑफ 45 डिग्री, ठीक है। सबसे पहले देख लेते हैं कैरिना क्या होता है। कैरिना हमारे पास एक एरिया है जहाँ पर हमारे पास ट्रेकिया जो है वो डिवाइड हो जाता है टू प्राइमरी ब्रोंकाई में। ये वो पॉइंट है, ठीक है, जहाँ पर ट्रेकिया जो है टू प्रिंसिपल ब्रोंकाई जो है उनमें डिवाइड हो रहा है, उसको बोलेंगे कैरिना। अब क्या होता है कि जो राइट ब्रोंकस है, ब्रोंकाई प्लूरल वर्ड है, सिंगुलर क्या होता है? ब्रोंकस, ठीक है। जो राइट ब्रोंकस है उसका आप एंगल देखिए, ये जो वर्टिकल लाइन हमने ड्रॉ की है उसका एंगल क्या है? 25 डिग्री, ठीक है। जो लेफ्ट ब्रोंकस है उसका एंगल है 45 डिग्री। मीन ये ज़्यादा वर्टिकल है, ये थोड़ा सा ओब्लीक हो जाता है, मीन इस तरह से आगे टर्न हो जाता है। बट राइट ब्रोंकस क्या करता है? ये उसके साथ सीधी लाइन में है, ठीक है। ये ज़्यादा लीनियर है, इसमें इतना ज़्यादा एंगल नहीं है। इसका एंगल कम है राइट वाले ब्रोंकाई का 25 डिग्री, और जो लेफ्ट ब्रोंकस है उसका है हमारे पास 45 डिग्री, ठीक है। तो अब क्या होगा? ये ज़्यादा स्ट्रेट जा रहा है ट्रेकिया के साथ, बट इसमें क्या है? एक टर्न आ जाता है ज़्यादा एंगल का। अब देखते हैं इसके रिजल्ट में क्या होगा। फॉरेन बॉडीज मोस्टली डिसेंड्स इनटू द राइट ब्रोंकस। अगर कोई फॉरेन बॉडी या वाटर हमारे ट्रैकिया में चला जाए या कोई फूड पार्टिकल चला जाए तो क्या होगा? वो ट्रैकिया से
किस में जाने का ज़्यादा चांस होगा, राइट ब्रोंकस में। क्यों ज़्यादा चांस होगा, क्योंकि वो ज़्यादा वर्टिकल है, ज़्यादा सीधी लाइन में, स्ट्रेट लाइन में है, उसमें इतना ज़्यादा टर्न नहीं है। लेफ़्ट में क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि लेफ़्ट के अंदर एक टर्न आता है, ज़्यादा एंगल है इसलिए, ठीक है। सो एक और भी इसकी कॉज है, वो ये वाइडर होता है, ठीक है। राइट ब्रोंकस हमारे पास वाइडर होता है, लेफ्ट नैरो होता है। सो राइट ज़्यादा हमारे पास वाइड है तो पार्टिकल ज़्यादा राइट साइड में जाएंगे। नेक्स्ट आता है हमारे पास पोस्टरल ड्रेनेज। इसमें क्या होता है, इनसाइड लाइंग ऑन लेफ्ट साइड secretion from right bronchial to carina stimulates the cuff reflex and sputum is brought out। क्या होता है, जब हम साइड लाइन में लेटते हैं तो सिक्रीशन जो है उसमें चली जाती है राइट साइड में, ठीक है। मीन लेफ्ट साइड में जब हम लेटेंगे तो ये पार्टिकल ग्रेविटी की इफेक्ट की वजह से राइट में चले जाएंगे। सो इससे क्या होगा, कैरिना एक हमारे पास सेंसिटिव एरिया होता है, मीन ये सेंसिटिव पार्ट है। सो इससे क्या होगा, स्टिमुलेशन होगी कफ रिफ्लेक्स की। जब कफ रिफ्लेक्स की स्टिमुलेशन होगी तो स्पुटम भी प्रोड्यूस होगी, ठीक है। इसको बोलते हैं पोस्टरल ड्रेनेज। मीन हमारे लेफ्ट साइड में लाइंग की वजह से, इस पोस्चर की वजह से एक ड्रेनेज होती है, कफ आती है या स्पुटम आती है, इसको बोलेंगे पोस्टरल ड्रेनेज। नेक्स्ट आता है ब्रोंकियल एस्थमा। ये क्या है, ये एक डिजीज़ है ड्यू टू द ब्रोंकोस्पैज्म ऑफ द स्मूथ मसल्स इन द वॉल ऑफ द ब्रोंक्यूल्स। जो हमारे ब्रोंक्यूल्स हैं वो मसल से बने होते हैं और स्मूथ मसल से, ठीक है। सो जब मसल्स की स्पैज्म हो जाता है ब्रोंक्यूल्स के स्मूथ मसल का तो उसको बोलेंगे ब्रोंकोस्पैज्म, ठीक है। सो ब्रोंकोस्पैज्म की वजह से क्या होता है, डिफ़िकल्टी ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। एक्सहेल करने में, ये एक्सपायरेशन में पेशेंट को डिफ़िकल्टी होती है ब्रोंकोस्पैज्म की वजह से एंड अकम्पेन्ड बाय द वीजिंग साउंड। सो जब वो एक्सहेल करेगा तो उसकी जो ब्रीदिंग में या एक्सहेलेशन में एक विसल की आवाज़ आएगी, वीजिंग साउंड आएगा, ठीक है। क्यों आता है, क्योंकि अंदर ड्राइनेस हो गई है, ब्रोंकोस्पैज्म हो गया स्मूथ मसल्स का, ठीक है। सो इसको बोलेंगे ब्रोंकियल एस्थमा। नेक्स्ट आता है हमारे पास ऑस्कल्टेशन ऑफ द लंग्स। मीन हम लंग्स को कैसे ऑस्कल्टेट कर सकते हैं, उनकी साउंड कैसे सुन सकते हैं, ब्रीदिंग नॉर्मल है या नहीं है, कोई स्पुटम है या अंदर कोई ब्लॉकेज है, कोई ऐसा इशू है, तो हम इस मीन ब्रीदिंग के पैटर्न को या उसकी साउंड को सुनने के लिए ऑस्कल्टेट करेंगे लंग्स को। सो कौन कौन से पॉइंट्स हैं जहाँ पर हम इसकी ऑस्कल्टेशन कर सकते हैं। अपर लोब, हमारे पास लंग्स के लोब्स होते हैं, अपर, मिडल एंड लोअर, ठीक है। सो upper lobe is auscultated above fourth rib on both sides। मीन जो अपर लोब है आप उसको ऑस्कल्टेट कर सकते हैं फोर्थ रिब पे, एंटीरियरली भी और पोस्टीरियरली भी, ठीक है। ये तो हो गया अपर लोब के लिए। उसके बाद आता है लोअर लोब, बेस्ट हेयर्ड ऑन द बैक। बैक पर आप उसके जो है वो हेयर कर सकते हैं। उसके अलावा मिडल लोब ऑस्कल्टेटेड बिटवीन फोर्थ एंड सिक्स रिब ऑन राइट साइड। मीन जो मिडल लोब है उसको आपने राइट साइड पर ही स्पेसिफिक प्लेस पे ऑस्कल्टेट करना है बिटवीन फोर्थ एंड सिक्स रिब, ठीक है। ये थी हमारे पास सारी की सारी क्लिनिकल एनाटॉमी ऑफ द लंग्स। इफ़ यू अंडरस्टैंड दिस वीडियो सो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।